morning everyone. Myself Dr. Jyotika Kapoor. I am a classical homeopath practicing in लुधियाना। तो आज हम ड्रोसेरा का पार्ट 2 करेंगे। ड्रोसेरा का पार्ट 1 मैंने अभी कल ही पोस्ट किया है और बहुत अच्छा रिस्पांस मिल रहा है मुझे। जो भी मैं पोस्ट कर रही हूँ लोगों के कमेंट्स भी आ रहे हैं, अच्छी लोग देख रहे हैं, तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। आप लोग कमेंट्स ज़रूर करिए, जो भी आपका फीडबैक है वो ज़रूर दीजिए वीडियो में। जो भी आपको चीज़ें अच्छी लग रही हैं या कुछ ऐसा लग रहा है कि कुछ और मुझे ऐड करना चाहिए मेडिसिन की लर्निंग में, तो वो सारी चीज़ें आप ज़रूर मुझे फीडबैक दें। तो अभी हमने पार्ट 1 में क्या किया था, ड्रोसेरा के पार्ट 1 में हमने ड्रोसेरा का माइंड देखा था, ड्रोसेरा का माइंडसेट कैसा होता है, उसके मन में क्या चीज़ें चलती हैं, और उन सभी चीज़ों को हमने रूब्रिक्स के साथ देखा था कि किन किन रूब्रिक्स में ड्रोसेरा मेडिसिन है और उसकी क्या इंडिकेशंस है ड्रोसेरा मेडिसिन की विद रूब्रिक्स। और हमने देखा था कि इसका डॉक्ट्राइन ऑफ सिग्नेचर देखा था कि इसका जो प्लांट है, जैसे ये इंसेक्टिवोरस प्लांट होता है, तो उसका क्या इंडिकेशंस हैं, किस तरह का होता है ये प्लांट, ये सारी चीज़ें देखी थी और उसके अकॉर्डिंगली हमने रूब्रिक सेलेक्ट किए थे। तो उसमें हमने लगभग माइंड देख लिया था उसका किस तरह का होता है। अभी हम इस पार्ट में जो है इसकी थोड़ी सी पैथोजेनेसिस देखेंगे, स्फीयर ऑफ एक्शन कहाँ कहाँ पे काम करती है ड्रोसेरा मेडिसिन। कफ के लिए हमारी बहुत अच्छी मेडिसिन मानी जाती है ड्रोसेरा, रेस्पिरेटरी सिस्टम पे बहुत अच्छा एक्शन है इसका, उसको थोड़ा हमने वास्ट में देखना है कि इसका कफ कैसा होता है। बेसिकली हमने इसके कफ को इसमें डिस्क्राइब करना है इस पार्ट में, और उसके बाद इसके एलिमेंट्स क्या हैं और हमारे फियर क्या है, इसका एंगर कैसा होता है ड्रोसेरा का, है ना, ये सारी चीज़ें देखेंगे। और इसके कुछ रूब्रिक्स देखेंगे जिसमें सिंगल ड्रोसेरा मेडिसिन पड़ी हुई है। इसके कुछ डिफरेंशियल डायग्नोसिस देखेंगे कुछ मेडिसिन से, जैसे एगेरिकस से, स्टेफिसिगेरिया से, या रस ग्लैब्रा है एक मेडिसिन, उसके साथ कैसे, मतलब उसके साथ साथ कुछ मेडिसिन जो चलती हैं इसके साथ साथ जो काफ़ी सिमिलर होती हैं, उनके साथ डिफरेंशियल डायग्नोसिस देखेंगे। और फिर उसके बाद हम इसका बेसिकली यही है। उसके बाद अगर कुछ रूब्रिक्स जो बच जाएंगे वो हम थोड़ा सा देखेंगे। और एक लास्ट में वीडियो आप लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इसमें लास्ट में मैंने अपना एक केस शेयर किया है। उसमें मैं एक छोटी सी क्लिप होएगी बच्चे का कफ है, उस कफ को सुन के ही आपको पता चल जाएगा कि ड्रोसेरा का कफ कैसा होता है। तो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, मिस मत करिएगा। तो लास्ट में इसमें मैं कफ की एक क्लिप डालूँगी, उससे आपको काफ़ी क्लियर हो जाएगा कि ड्रोसेरा का कफ होता कैसे। तो स्टार्ट करते हैं टाइम ना वेस्ट करते हुए। तो ड्रोसेरा जो है हमारा ड्रोसेरेसी फैमिली से है, और ये हमारा किससे बनता है, ड्रोसेरा का जो प्लांट, फ्रेश प्लांट होता है, उसका मदर टिंचर बना के और उसको पोटेंटाइज्ड करके उसकी मेडिसिन फिर बनाई जाती है। और इसका जब ह्यूमन बॉडी में प्रूविंग की गई तो उसमें जो सिम्टम्स अपीयर हुए, उसके थ्रू ही प्रूविंग से जो सिम्टम्स अपीयर उसके अकॉर्डिंग ही इसके स्फीयर ऑफ एक्शन, पैथोजेनेसिस वगैरह सारा कुछ बताया गया है। तो ये प्रीडोमिनेंटली एक्ट करती है कहाँ पे, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट पे। और इसका जो स्फीयर ऑफ एक्शन होता है, रेस्पिरेटरी ट्रैक में भी कुछ मेडिसिन होती हैं जो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक पे काम करती हैं, कुछ जो होती हैं वो लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक पे काम करती हैं। तो जो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक पे काम करती हैं वो अलग दवाइयाँ हैं, लोअर पे अलग दवाइयाँ हैं। तो ये जो मेडिसिन है हमारी ड्रोसेरा, ये लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक पे काम करती है। लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक में हमारे क्या क्या आ जाएंगे, लैरिंग्स आ जाएगा, लैरिंग्स, ब्रोंकाई और लंग्स, ठीक है। तो ये हमारा डीप डाउन जो है इसका एक्शन होता है। तो लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक पे काम करती है, तो उसमें हमारे आ जाएंगे लैरिंग्स, ब्रोंकाई, लंग्स। न्यूमोगैस्ट्रिक नर्व पे काम करती है, न्यूमोगैस्ट्रिक नर्व पे एक्शन होने की वजह से इसका जो कफ होता है वो स्पाज्मोटिक कफ होता है। ये क्या प्रोड्यूस करती है, स्पाज्मोटिक कफ प्रोड्यूस करती है, स्पाज्मोटिक ड्राई कफ, और स्टिमुलेट करती है हुपिंग कफ को, ठीक है। हुपिंग कफ होती है इसमें, जैसे हम हिंदी में बोलते हैं कुकुर खांसी या कुत्ता खांसी बोलते हैं, जिसमें हुपिंग कफ होती है। और लैरिंग्स में क्या करती है, ये लैरिंग्स में होर्सनेस ऑफ वॉइस प्रोड्यूस करती है। तो होर्सनेस ऑफ वॉइस की वजह से इसमें क्या है, उसकी आवाज़ ऐसी होएगी, होर्स वॉइस आएगी। जैसे कई लोग होते हैं जो पब्लिक स्पीकिंग करते हैं, या हमने इसमें पढ़ा है क्लर्गी मैन सोर थ्रोट। क्लर्गी मैन मतलब क्लर्गी मैन जो
चर्च में उसमें जो प्रीच होते थे, जो फादर होते हैं, जो ज़्यादा जिनको ज़्यादा बोलना पड़ता है, स्पीच देना पड़ता है, तो ज़्यादा स्पीचिंग वाली जो जिनकी जॉब है, जैसे आप सिर्फ हमारे वो क्या कहते हैं चर्च के फादर या उनके लिए ही नहीं, जो भी ज़्यादा जिनका ज़्यादा बोलने का काम होता है, टीचर भी हो सकता है या कोई इन्फ्लुएंसर हो सकता है, कोई भी जिनका ज़्यादा बोलने का काम होता है, उनके अंदर अगर होर्सनेस ऑफ वॉइस आ रही है, लैरिंग्स में लैरिंजाइटिस वाली कंडीशन आ रही है, तो उसमें भी आपको ये मेडिसिन आप दे सकते हो। और कुछ माइनर एक्शन होता है इसका बोन्स पे और स्किन पे। बोन्स में भी ये लॉन्ग बोन्स पे ज़्यादा काम करती है, लॉन्ग बोन्स जो होती है हमारी बॉडी की। लैरिंग्स में इसमें क्या है, इसके लैरिंग्स में इसको क्या फील होता है, फेदर लाइक सेंसेशन होती है, इसको कुछ टिकलिंग सी फील होती है, जिसकी वजह से इसमें होर्सनेस और कफ प्रोड्यूस होती है। और एक्साइटिंग कफ मतलब जरा सा भी, जैसे अगर हम बच्चों में देख लेते हैं कि जरा सा किसी चीज़ को लेके एक्साइटेड हुए या बोलना शुरू किया उन्होंने या हंसना शुरू किया, तो उससे इसकी कफ छिड़ जाती है, कफ एग्रीवेट हो जाती है, ठीक है। और सेंसेशन ऑफ ड्राइनेस होती है, रफनेस होती है, स्क्रैपिंग फीलिंग आती है थ्रोट में इसको। और जो ड्रोसेरा की कफ होती है ये काफ़ी डीप डाउन होती है, डीप कफ होती है इसकी, और कमिंग फ्रॉम इनसाइड, मतलब अंदर से आती है ये कफ, ठीक है। एक जो हमारी अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट की होती हैं जो कफ, वो इतनी ज़्यादा डीप नहीं होती, मगर जो लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट की जो कफ होती हैं वो काफ़ी डीप होती हैं और स्पाज्मोडिक होती है, हुपिंग कफ होती है, ठीक है, बार्किंग कफ भी बोल देते हैं हम इसको। और इतनी ज़्यादा सीवियरिटी होती है इस कफ की, इतनी ज़्यादा सीवियरिटी होती है कि बच्चा खांसते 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 सांस लेना भी उसके लिए मुश्किल हो जाता है, सांस भी नहीं ले पाता, डिफिकल्टी इन ब्रीदिंग एंड कैन नॉट ब्रीथ, ठीक है। ड्यूरिंग कफ जनरली द ड्रोसेरा पेशेंट होल्ड हिज चेस्ट वाइल कफिंग। जब भी पेशेंट कफ करेगा तो अपने ऐसे होल्ड करेगा अपने चेस्ट को, और फिर कफ ऐसे ऐसे करके करेगा, या फिर कई बार गला भी होल्ड करते हैं लोग, या फिर चेस्ट होल्ड करते हैं, क्योंकि वो अंदर से जब खांसी आती है तो उसको होल्ड करने से, हेल्थ डिज़ायर से उसको थोड़ा सा रिलीफ मिलता है। तो आप, ये एक इंडिकेशन है इसका, ड्यूरिंग कफिंग होल्ड द चेस्ट वाइल कफिंग। तो इसमें कुछ दवाइयाँ हैं, आर्निका है, ब्राइनिया है, नेट्रम सल्फ है, सीपिया, फॉस्फोरस, ड्रोसेरा और यूपिटोरियम परफोरेटम, कुछ ही दवाइयाँ हैं जो कफ करते समय अपने चेस्ट को होल्ड करती हैं। तो ये एक इसका इंडिकेशन आ गया। और कई कंडीशन में ऐसा होता है कि कफ करते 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 इसमें क्या होता है, नोज से ब्लीडिंग होने लगती है या माउथ से ब्लीडिंग होने लगती है। ड्यू टू कफिंग एज ए रिजल्ट ऑफ कफ दे वॉमिट, और वॉमिट हो जाती है, ठीक है। इनमें गैगिंग और रैचिंग भी है। गैगिंग और रैचिंग का क्या मतलब होता है, जैसे वात आना या वत आना या उल्टी वाला जैसे मन हो जाता है तो उसकी वजह से वत आता है, मगर वो वॉमिटिंग होती नहीं है, उसको हम रैचिंग बोल देते हैं या गैगिंग बोल देते हैं। तो ये एक इसका इंडिकेशन है, रैचिंग कफ एसोसिएटेड विद चाइल्ड फेस। और इसमें क्या होता है, जब बच्चा खांसता है तो खास खास के स्पाजम्स की वजह से, स्पाजमोटिक कफ की वजह से इसका फेस पूरा रेड हो जाता है, कंजेस्टेड हो जाता है, पूरा फेस इसका खास के लाल हो जाता है, और खास खास के पूरे शरीर में इसके स्वेटिंग होने लगती है, एग्जॉस्ट हो जाता है बच्चा खास के, ठीक है। और डीप होती है और वायलेंट कफ होती है इसकी, इसको आप इग्नोर नहीं कर सकते, ऐसी कफ होती है इसकी। और इस कफ की वजह से रिजल्ट, और कफ करने से क्या होता है, क्या बनता है, क्या होता है, फ्लैम निकलता है, ठीक है। और ये फ्लैम जो होता है या स्पूटम जो होता है, जो रेशा हम बोल देते हैं या बलगम बोल देते हैं हिंदी में, ये कैसा होता है, कफिंग की वजह से, बार बार वो स्ट्रेन होने की वजह से ये इसमें थोड़ी थोड़ी कैपिलरीज की रप्चरिंग हो जाती है और उसमें ब्लड मिक्स होकर के वो फ्लेम आता है या स्पूटम आता है उसका। तो हम इसको क्या बोलते हैं, हेमोप्टाइसिस भी बोल देते हैं। हेमोप्टाइसिस में क्या होता है, ब्लड आता है मुंह से या नोज से ब्लड आने लगे तो हम बोल देते हैं इसको स्पूटम मिक्स विद ब्लड, ठीक है, इसको हम बोल देंगे हेमोप्टाइसिस। स्पूटम जो होता है इसका कैसा होता है, ड्रोसेरा का येलोइश होता है, काफ़ी डार्क येलो कलर का होता है इसका जो रेशा होता है। और टेस्ट कैसा होता है इसका, बिटर टेस्ट होता है, कफ आने की वजह से मुंह का टेस्ट उसका बिटर हो जाएगा। और बिटर स्पूटम भी होता है इसका, ठीक है। तो और मोडेलिटीज़ क्या है इसकी, अब हम मोडेलिटीज़ के बारे में देखेंगे कि इसकी एग्रवेशन और एम्लोरेशन किस चीज़ से है कफ।
तो कफ जो होता है इसका हमने देखा ही था, पहले भी मैंने बताया था कि नाइट में आफ्टर मिडनाइट इसमें कफ बहुत ज़्यादा एग्रीवेट होती है, और बच्चा बोलते हैं पेरेंट्स की जैसे ही दिन में तो फिर भी ठीक रहता है, जैसे ही तकिए पे सर लगाता है वैसे ही इसकी कफ छिड़ जाती है, कफ आना शुरू हो जाती है। तो इसमें एक रूब्रिक है, एग्रीवेशन, हेड टच द पिलो, कफ ड्यूरिंग ईटिंग से, ड्रिंकिंग से, लाइंग डाउन से, टॉकिंग से, आफ्टर मिडनाइट, लाफिंग, वीपिंग, हीट से, सिंगिंग, एक्साइटमेंट, एनी एक्साइटमेंट, जैसे बच्चे एकदम से एक्साइटेड हो जाते हैं, खुश हो जाते हैं, या दुखी हो जाते हैं, डांट लगा दो हल्का सा तो बच्चे हो जाते हैं, तो उससे भी उसको कफ आना शुरू हो जाएगी, कोई भी एक्साइटमेंट से उसकी कफ आना शुरू हो जाएगी। और इसको एम्बुलेशन आराम किससे मिलता है? प्रेशर से और ओपन एयर से। बाहर जाने पे उसको थोड़ा आराम मिलेगा, बाहर जब बच्चा खेलने जाएगा तो उसको थोड़ा आराम मिलेगा पार्क वगैरह में, और जब वो प्रेशर करता है उससे उसको आराम मिलता है। ये हो गया हमारी इसकी मोडेलिटीज़। तो ड्रोसेरा में ड्रोसेरा जो है हमारी अस्थमा के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन मानी जाती है। तो डिफ़िकल्टी इन ब्रीदिंग, अस्थमा एग्रवेट बाई टॉकिंग, ठीक है, टॉकिंग से, बोलने से अस्थमा एग्रवेट हो रहा है, ठीक है। इसमें हमारी और भी दवाइयाँ हैं, लेकेसिस, टैनम, ड्रोसेरा। और होर्सनेस ऑफ वॉइस है, क्लर्गी मैंस सोर थ्रोट है, जो मैंने आपको पहले ही बता दिया। तो जो लैरिंग्स होता है हमारा, वॉइस बॉक्स बोलते हैं लैरिंग्स को। तो वॉइस बॉक्स में की ओवर स्ट्रेनिंग की वजह से, आप उन्हें ओवर स्ट्रेन किया, ज़्यादा बोला या ज़्यादा स्पीच दी, कुछ भी ऐसा किया, उसकी वजह से होर्सनेस ऑफ वॉइस आ जाती है और वीक हो जाती है वॉइस, होर्स हो जाती है, और कैन ओनली टॉक विद एफर्ट, मतलब जब वो बोलेंगे तो उनको पूरा एफर्ट लगाना पड़ेगा बोलने के लिए, इतनी उनमें होर्सनेस आ जाती है। नो स्ट्रेंथ इन द वॉइस बॉक्स, लैरिंग्स में लगता है जैसे कोई स्ट्रेंथ नहीं रह गई। और ट्यूबरकुलोसिस इन लैरिंग्स में भी बहुत अच्छी मेडिसिन है ये, ट्यूबरकुलोसिस ऑफ लैरिंग्स में। ड्रोसेरा का जो पेशेंट होता है ये अगर हम ट्यूबरकुलोसिस में इसकी इंडिकेशन देखेंगे तो ड्रोसेरा में क्या होता है, ट्यूबरकुलोसिस के साथ साथ इमेशिएशन अगर आपको मिले, ट्यूबरकुलोसिस है प्लस इमेशिएटेड बॉडी है, इमेशिएटेड पर्सन है, टीबी लैरिंग्स विद रैपिडली इमेशिएशन, ये इसका इंडिकेशन है। टीबी है लैरिंग्स की और उसके साथ साथ रैपिड इमेशिएशन हो रही है, बॉडी पतला होता जा रहा है, सूखता जा रहा है बंदा, तो वहाँ पे आप ड्रोसेरा के बारे में सोच सकते हैं। और इसकी मेंटल सिम्टम भी उससे मैच होना चाहिए, सिर्फ आपने फिजिकल नहीं देखना, साथ में मेंटल सिम्टम भी होना चाहिए। और इसमें क्या होता है, इमेशिएशन क्या होती है, रैपिड लॉस ऑफ मसल्स की जो होती है वो लॉस होना शुरू हो जाती है, और एग्जॉस्ट हो जाता है बंदा, है ना। ड्रोसेरा में हमारे टीबी ऑफ लंग्स में भी बहुत अच्छी मेडिसिन मानी जाती है ये। और इसकी कुछ डिल्यूजन्स होते हैं, डिल्यूजन्स क्या क्या हैं इसमें, पहले हमने बहुत सारे डिल्यूजन पढ़ लिए फर्स्ट पार्ट में, कुछ डिल्यूजन्स रह गए थे। डिल्यूजन स्पेक्ट्रम, घोस्ट एंड स्पिरिट्स इसको दिखाई देने लगते हैं। डिल्यूजन हियरिंग, उसको आवाज़ें सुनाई देने लगती हैं। डिल्यूजन कॉल, समवन कॉल, उसको जैसे कोई बुला रहा है, ये मैंने फर्स्ट पार्ट में बताया था। और ये कुछ डिल्यूजन्स होते हैं इसको। और कुछ रूब्रिक्स जैसे डिसीटफुल होता है, ये कोआर्डाइस होता है ना। डिल्यूजन एक्सपेक्टिंग बैड न्यूज़, हमेशा इसको लगता है कि कुछ गलत न्यूज़ ही सुनने को मिलेगी, इसको ऐसा एक्सपेक्ट करता है। तो एलिमेंट्स क्या क्या हैं इसमें, किससे ये चीज़ें होती हैं, इसमें ये प्रॉब्लम्स आती हैं बैड न्यूज़ से। एलिमेंट्स फ्रॉम ग्रीफ, कोई ग्रीफ आ जाए, कोई भी ऐसी सिचुएशन बने जिससे ग्रीफ आए। एलिमेंट्स फ्रॉम बीइंग ऑफेंडेड, या कोई इसको ऑफेंड कर दे उसकी वजह से। और इसमें फियर क्या क्या है, फियर्स इसमें हमारे एनिमीज से हैं, इसको लगता है मैं चारों तरफ से एनिमीज से घिरा हुआ हूँ। और फियर ऑफ बीइंग अलोन, जब ये बीमार होता है, जब इसको प्रॉब्लम होती है तो ये चाहता है मेरे साथ कोई रहे, मुझे कोई होल्ड करे, मुझे कोई हेल्प करे, और इसको कंपनी अच्छी लगती है। और इवनिंग में इसको ज़्यादा ये प्रॉब्लम आती है, और नाइट और इवनिंग एग्रीवेशन है इसमें। फियर ऑफ डेथ है, फियर ऑफ मिसफॉर्च्यून है, फियर ऑफ इविल है, फियर ऑफ बीइंग पॉइजनड, जैसे कोई मुझे पॉइजन कर देगा, सस्पिशियस ऐसे ही होता है ये बहुत ज़्यादा। और फियर ड्राइविंग फ्रॉम प्लेस टू प्लेस, और इस फियर की वजह से वो उसको ड्राइव करता है प्लेस टू प्लेस, इधर से उधर भागता फिरता है, कभी इस डॉक्टर को कभी उस डॉक्टर को दिखा रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ होती है इसमें। एंगर इसका कैसा होता है, बहुत ही ज़्यादा एंग्री मेडिसिन है ये, और इसकी बहुत ज़्यादा सिमिलैरिटी होती है स्टेफिसिक एरिया के साथ। स्टेफ भी बहुत एंग्री मेडिसिन है, और दोनों में ही सप्रेस्ड है एंगर, और इसी एंगर सप्रेशन की वजह से इसको ये कफ प्रोड्यूस होती है।
क्योंकि ये कोशिश करता है उस एंगर को दबाने की, इसीलिए जब ये कफ करता है तब ये चेस्ट पर से दबाता है कि मतलब मैं उसको रोक सकूं, ठीक है। तो एंगर कैसा होता है इसका, वायलेंट होता है, बहुत जल्दी इजीली एंग्री मतलब एंगर हो जाता है, ये बहुत जल्दी गुस्सा हो जाता है। और एंगर वायलेंट होता है, ट्रिफल से, छोटी छोटी चीज़ों से वायलेंट मतलब गुस्सा आता है इसको। रेज है ट्रिफल्स, छोटी छोटी चीज़ पर रेज आ जाता है, एंगर आउट ऑफ कंट्रोल अगर हो जाए तो हम उसको रेज बोल देते हैं। तो छोटी छोटी चीज़ों में ये रेज में चला जाता है। और इरिटेबिलिटी एट कन्वर्सेशन, कोई इससे कन्वर्सेशन कर रहा है, कुछ बोल रहा है, बात कर रहा है, तो इससे भी इसको इरिटेबिलिटी होती है। तो ये सब चीज़ें होने से ये करता क्या है, ये जब कंडीशंस इसकी बनती हैं तो ये करता क्या है। तो ड्रोसेरा जो है हमेशा प्लान्स बनाता है। और इससे एक मिलती जुलती मेडिसिन है रस ग्लैब्रा, जो उसमें भी यही थीम है, उसकी भी यही थीम है, डिसीव फील करता है, वो भी डिल्यूजन डिसीव में है, डिल्यूजन बिट्रेड में पड़ी है मेडिसिन, वो भी दोनों का थीम सेम है। मगर रस ग्लैब्रा जो है वो कभी भी प्लानिंग नहीं करता, ड्रोसेरा जो है वो हमेशा प्लान्स करता है। ये सब चीज़ें होने के बाद वो प्लानिंग करना शुरू करता है। रस ग्लैब्रा और इसमें यही डिफरेंस है, वो प्लानिंग नहीं करता, ये प्लान करता है। कुछ इसके सिंगुलर रूब्रिक्स हमने देख लेने हैं, क्या क्या जो है जिसमें सिर्फ ड्रोसेरा पड़ी है। प्लान्स, मेकिंग मैनी, कैरिंग आउट, इंसिस्ट ऑन, और उन प्लान्स को लागू करने की कोशिश करता है, इंसिस्ट करता है कि वो उन प्लान्स को लागू करे और उससे उसको कुछ मिले। इसमें ड्रोसेरा है। ऑब्स्टिनेट प्लान्स इन एग्जीक्यूटिंग ऑफ मैच्योर्ड प्लान्स, ठीक है, मैच्योर प्लान्स बनाता है जिससे, और उसको एग्जीक्यूट करने की कोशिश करता है, और उन प्लान्स पे ऑब्स्टिनेटली बना रहता है तब जब तक उसका वो काम ना बने। तो ये बहुत ज़्यादा ज़िद्दी होता है, और कैसे प्लान के एक्ट को एग्जीक्यूट करना है उस चीज़ को हमेशा परजिवरेंस वाली कंडीशन से करता रहता है, प्लानिंग बनाता रहता है, करता रहता है, ठीक है। ये दो रूब्रिक्स हैं। और एक इसका रूब्रिक है एंग्विश वूपिंग कफ ड्यूरिंग, ये भी इसमें भी सिंगल ड्रोसेरा मेडिसिन पड़ी है। कफ के साथ उसको एंग्विश हो जाता है, मतलब कफ की वजह से वो एंग्विश हो जाता है। परजिवरेंस में है, पर्टिनेसिटी है, बहुत ज़्यादा ज़िद्दी होता है, जिसके साथ जुड़ गया है तो जुड़ जाना, मतलब जुड़ना है तो जुड़ जाना है। जैसे कुछ एक केस सुना था मैंने, उसमें एक बंदा था, उसके दोस्त उसको बहुत परेशान करते थे, उसका मजाक भी बनाते थे, उसको कुछ समझते नहीं थे, मगर फिर भी वो उनके साथ जुड़ा रहता था, क्योंकि वो एक कवार्डिस है, वो बोल नहीं सकता है, उसको कोई चीज़ बुरी लग रही है तो वो उस चीज़ को बोल नहीं पाता है, कायर होता है। तो पर्टेनिसिटी है इसमें। इसकी जो है कुछ हम डिफरेंशियल डायग्नोसिस करेंगे कुछ मेडिसिन के साथ जो इसके साथ मिलती जुलती हैं, जैसे अगैरिकस है। अगैरिकस में क्या होता है, डिल्यूजन स्मॉल होल अपीयर्स टू बी फ्राइटफुल चियासिन। उसको क्या लगता है, एक छोटा सा होल उसको बहुत बड़ा लगता है, मतलब एक छोटी सी बीमारी उसको बहुत बड़ी बीमारी लगती है, अगैरिकस में ये होता है। तो अगैरिकस भी इससे बहुत मिलती जुलती मेडिसिन है। एक मतलब अगैरिकस ऐसा होता है कि वो एक बीमारी, छोटी सी बीमारी में 6 डॉक्टरों को दिखा देगा, 2 दिन में 6 डॉक्टरों को दिखा देगा, इतनी ज़्यादा उसके अंदर वो आ जाती है। और अगैरिकस भी प्लान्स करता है, ये इसी दोनों में यही सिमिलैरिटी है क्योंकि दोनों प्लानिंग करते हैं। अगैरिकस कैसे प्लान्स करता है, बोल्ड प्लान्स करता है। अगैरिकस मेक्स बोल्ड प्लान्स, रिवेंजफुल प्लान्स, ठीक है। इसके जो प्लान्स होंगे वो रिवेंजफुल होंगे, रिवेंज लेने के लिए होंगे, ठीक है। बोल्ड प्लान्स होंगे जिससे दूसरों को नुकसान भी पहुंच सकता है, ऐसे मतलब प्लान्स बनाता है गैरिकस। और ऐसे भी गैरिकस बहुत फियरलेस में पड़ा है, फियरलेस मेडिसिन होती है। और ड्रोसेरा में क्या है, कोई रिवेंज नहीं है, कोई बोल्ड प्लान्स नहीं है उसके, ओनली ऑब्स्टिनेट है, चाहे दुश्मन है बट वो करता क्या है, उसको मतलब दुश्मन है उसके बहुत सारे, अगर वो प्लानिंग करता है मगर इस तरह की प्लानिंग नहीं होती जो रिवेंजफुल हो या बोल्ड हो। और ड्रोसेरा क्या करता है, ड्रोसेरा जब ऐसी कंडीशन में आता है तो उसको कंपनी चाहिए, कंपनी डिज़ायर है, जब उसको डर लगता है तो उसको कंपनी चाहिए, उसको कोई, जब वो अलोन रहता है तो उसको एग्रवेशन होती है। हेल्प बीइंग एम्लोरेशन, उसको कोई हेल्प करे, होल्ड करे तो उसको अच्छा लगता है, एम्लोरेशन होती है। बैड डिज़ायर टू रिमेन इन बेड में भी पड़ी है। सैडनेस व्हेन अलोन होता है तो इसको सैडनेस होती है। और एक इसका रूब्रिक है इंडिफरेंस के, 2 रूब्रिक्स हैं इसके। इंडिफरेंस टू जॉय ऑफ अदर, दूसरों जब दूसरे खुश हैं या उनकी खुशी से उसको कोई लेना देना नहीं, वो उनसे इंडिफरेंट है, इंडिफरेंट टू जॉय ऑफ अदर। और इंडिफरेंस जॉयलेस, जॉयलेस इंडिफरेंस मतलब जॉयलेस है बिल्कुल और इंडिफरेंट कंडीशन में है।
एंजाइटी इवनिंग नाइट, अलोन व्हेन एंजाइटी, एंजाइटी फ्रॉम प्लेस टू प्लेस, एंजाइटी हाइपोकॉन्ड्रियकल, ठीक है, ये सारी एंजाइटी के रूब्रिक्स हैं इसके। और रस ग्लैब्रा जो मेडिसिन है उसकी भी यही है, उसको भी ये लगता है कि मेरे को बैक स्टैप किया, किसी ने मुझे ट्रिक किया या बिट्रे किया, चीट किया मुझे। और मगर रस ग्लैब्रा में क्या होता है, रस ग्लैब्रा में जब ये सब चीज़ें होती है तो उसको सिंपैथी चाहिए होती है, उसको कोई एम्बेरेस करे, उसको कोई सिंपैथी दे, उसको कोई क्या कहते हैं, कंसोल करे, है ना, उस इस तरह की फीलिंग आती है रस ग्लैब्रा में। और इसमें क्या आती है, इसमें क्या होता है कि वो प्लान बनाते हैं। तो डिल्यूजन सराउंडेड बाय एनिमीज, डिल्यूजन अलाउड हिम नो रेस्ट, इस दुश्मन मुझे सोने नहीं दे रही है, एक रूब्रिक था इसका। डिल्यूजन सुसाइड इम्पेल टू कमिटेड बाय ड्राउनिंग, एक इसमें भी सिंगल है ये मेडिसिन, जिसमें सुसाइड कमिटेड टू ड्राउनिंग से, मतलब डूब के मरने की उसके अंदर वो आती है, इच्छा आती है सुसाइड करने की। एंग्यूश ड्यूरिंग कफ, इसमें भी सिंगल हमारी पड़ी है ड्रोसेरा। रीडिंग सब्जेक्ट मस्ट चेंज था, ये एक रूब्रिक है इसका, रीडिंग सब्जेक्ट मस्ट चेंज था। ऑब्स्टिनेट प्लान्स इन एग्जीक्यूशन ऑफ मैच्योर प्लान्स, प्लान्स कैरिंग आउट इंसिस्ट ऑन, ये सारी जो रूब्रिक्स हैं इसमें सिंगल ड्रोसेरा पड़ी है। तो ये एक प्लांट है और इसमें एक इंसेक्ट आके जब फंसता है तो वो इंसेक्ट एनिमल वाले भी इसके कुछ करेक्टर इसमें शो होते हैं और प्लांट की सेंसिटिविटी भी शो होती है। तो ये इंटेंस सेंसिटिव मेडिसिन है और एंगर सप्रेस्ड है इसमें। वीकनेस इसकी क्या है, ये कॉर्डाइस है। और एनिमल के स्टिंग्स प्लांट्स में अगर आपको दिख रहे हैं, कोई ऐसा पेशेंट आया जिसको आपको देख के लग रहा है बड़ा सेंसिटिव है, बड़ा वो है, और उसके बाद कुछ उसमें ऐसे भी इंस्टिंक्ट दिख रहे हैं जो एनिमल कैरेक्टर वाले हैं, तो वहाँ पे आप ड्रोसेरा के बारे में सोच सकते हैं। जैसे मुझे किसी ने छुरा घोपा बट मैं उनको छोड़ता नहीं, ऐसी फीलिंग होती है उसकी। सेंसिटिविटी भी है, एग्रेशन भी भरा हुआ है इसके अंदर, और गुस्सा गले तक आ जाता है बट एक्सप्रेस नहीं कर पाता, गले को पकड़ता है खांसते समय, है ना, दबाने की कोशिश करता है। जैसे सिमिलर टू स्टैफ, स्टैफ में भी ऐसे होता है, मगर स्टैफ जो होती है वो क्यों नहीं बोलती है, स्टैफ का जो कारण है वो बिल्कुल डिफरेंट है। उसके अंदर जो गुस्सा आता है वो बाहर इसलिए नहीं निकालती है क्योंकि उसको सोशल पोजीशन की बहुत टेंशन होती है, सोशल पोजीशन की बड़ी चिंता होती है कि लोग क्या कहेंगे, इसलिए वो हरास होती रहती है। हरासमेंट उसकी जो लोग करते हैं वो हरास होती रहती है, उसको बाहर नहीं निकालती, उसको स्पीक आउट नहीं करती है, बोलती नहीं है अपने लिए, और बिट्रेड होती रहती है। और इसका भी जो कफ होता है हमारा ड्रोसेरा का, वो हरस्ड कफ उसका ऐसे ही होता है, हरेसमेंट वाला जो कफ होता है ना, जो परेशान कर देता है, ऐसा कफ होता है। मगर जो ड्रोसेरा है बहुत एम्बिशियस मेडिसिन है, इसके अंदर परजीवरेंस भी है, पर्टेनिसिटी भी है, और जैसे बोलते हैं बहुत चिपकू टाइप का होता है ना, मतलब जो इसको परेशान कर रहा है उन्हीं के साथ ही चिपका रहेगा, उनको छोड़ेगा भी नहीं। और कफ के हमारा मेटामॉर्फिकल मीनिंग क्या है, कफ एक ऐसी चीज़ है जिसमें पेशेंट की जो फीलिंग होती है वो क्या होती है, मुझे कुछ कहना है, मुझे कुछ बोलना है, बट सामने वाले के पास या तो टाइम नहीं है या तो सामने वाला सुनना नहीं चाहता है, या मेरे अंदर उतनी कैपेसिटी नहीं है कि मैं एक्सप्रेस कर पाऊँ, मैं एक्सप्रेस नहीं कर पा रहा अपने आप को, एंगर अंदर भरा हुआ है, सफोकेटेड फीलिंग हो रही है, मगर वो उसको एक्सप्रेस नहीं कर पा रहा है, तो उस चीज़ को कंपनसेट करने के लिए बॉडी कफ प्रोड्यूस करती है। तो मेंटल जो है उसके इंस्टिंक्ट जो मेंटल सिम्टम्स हैं उसको कंपनसेट करने के लिए बॉडी अपने आप को सेक्रीफाइस करती है और कफ प्रोड्यूस करती है ताकि माइंड को बचा सके। तो वो एक उसका मेटामॉर्फ यही है कफ का, कि वो अंदर से कुछ बोलना चाहता है, एक्सप्रेस करना चाहता है, मगर वो नहीं कर पा रहा। तो ये हो गई हमारी सारी इसकी ड्रोसेरा की पैथोजेनेसिस हो गई, एलिमेंट्स हो गया, फियर हो गया, एंगर हो गया, इसका कैसा होता है। और ये इतना अटैच्ड होता है किसी से भी, उसको छोड़ता नहीं है, छोड़ता इसलिए नहीं क्योंकि कवार्डाइस है, बोल नहीं पाता है, अगर बोल देगा तो उसको लगता है वो उसको छोड़ के चले जाएंगे, फिर वो और परेशान होगा, फियर ऑफ बीइंग अलोन है, कंपनी डिज़ायर है, इसलिए वो बोलता नहीं है। तो ये हमारी ड्रोसेरा थी मेडिसिन। आई होप आप लोगों को काफ़ी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। और एक मेरा केस भी है, छोटा सा केस है एक बच्चे का, अभी 2-3 दिन पहले ही उसको कफ की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही थी बच्चे को, और वो कफ कर के वॉमिट कर दे रहा था, उसमें बहुत रेशा निकाल रहा था, और
एक बार उसको ब्लीडिंग भी हुई नोज से कफ करते करते, और साथ में फीवर वगैरह आ रहा था उसको, और गैगिंग रैचिंग बहुत ज़्यादा थी उसमें। जैसे कफ करते करते एंड होता था उसका, या तो वो गैगिंग रैचिंग करता था या वॉमिट करता था। और बोलने से, चलने से, एक्साइटमेंट से, गुस्सा होने से या खुश होने से, किसी भी चीज़ से उसकी कफ एग्रीवेट हो रही थी। उसकी मैं छोटी सी क्लिप है उसकी वॉइस में सुनाऊंगी आपको, उस कफ की वॉइस से क्लियर हो जाएगा कि ड्रोसेरा की कफ कैसी होती है। तो थैंक यू सो मच मुझे सुनने के लिए, और प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें अपने होम्योपैथिक फ्रेंड्स के साथ। और ऐसे ही मैं आगे आप लोगों को बहुत सारी वीडियोस देती रहूँगी, बनाती रहूँगी, और हम सब एक साथ पढ़ते रहेंगे और आगे बढ़ते रहेंगे। थैंक यू सो मच।